अगर आज की इस वीडियो में हमारे इंडिया के मिस्टर बीस्ट भैया कमेंट कर दिए तो हम उनके नाम पर 10 पेड़ लगाएंगे। तो टैग कर दो मिस्टर बीस्ट भैया को। ये पर नादरी भैया के नाम पर जिन्होंने हमें फॉलो किया है। ये पौधा सत्येंद्र जी की तरफ से जिन्होंने हमें फॉलो किया है। ये पर करण भैया के नाम पर जिन्होंने हमें फॉलो किया है। ये पौधा रिहान जी की तरफ से जिन्होंने हमें फॉलो किया है। ये पर स्नेहा दीदी के नाम पर जिन्होंने हमें फॉलो किया है। ये पौधा प्रीतम जी की तरफ से जिन्होंने हमें फॉलो किया है। ये पर उदय भैया के नाम पर जिन्होंने हमें फॉलो किया है। अगर आप भी अपना नाम का पेड़ लगवाना चाहते हो तो हमें ज्यादा से ज्यादा फॉलो करो।